अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत वीडियो लाया हूँ जिसमें मैं आपको मुख्तलिफ़ किस्म की बकरियाँ दिखाऊंगा और गाय और भैंस भी दिखाऊंगा नीली रावी की। व्यूअर्स ये देखें, ये लैलपुरी नस्ल की एक बकरी, इसके दो छोटे छोटे बच्चे भी हैं। एक ये खड़ा है, एक उधर उस साइड पे भागा हुआ है। दूसरा ये चिन्योटी नस्ल का एक बकरा खड़ा हुआ है, इसको आप देख सकते हैं। ये भी खूबसूरत है माशाल्लाह। इनके कान ऐसे होते हैं जैसे हिरन के कान हों। और इसके साथ एक और भी है, वो ब्लैक कलर में बकरा है। इनकी माँ भी रेड कलर की है जैसे ये बकरा है, बिल्कुल सेम इसी तरह की। ये बकरी देखें माशाल्लाह खूबसूरत है। इसके साथ ये बकरा खड़ा हुआ है और ये उन बकरों की माँ है, चिन्योटी नस्ल की। बहुत ही खूबसूरत इसका आप कलर देख सकते हैं, रेड और वाइट, बहुत खूबसूरत लग रही है। और इसके साथ इसका ये बकरा ब्लैक कलर वाला, ये भी खूबसूरत है। और एक ये बैठा हुआ है, ये भी खूबसूरत है। ये बकरा ये भी खूबसूरत है। ये अभी है तो छोटा, ये जब बड़ा हो जाएगा तो बहुत खूबसूरत लगेगा। ये देखें, ये जो चिन्योटी नस्ल है ये बहुत आला नस्ल है। इनके कान बिल्कुल हिरन की तरह खूबसूरत होते हैं। ये जैसे इनके क्रॉस नस्ल हो हिरन और इस बकरी की। ये बकरा अपनी मां के साथ लाड प्यार कर रहा है। व्यूअर्स ये अभी आ गया है इसका बच्चा दूध पीने के लिए। अभी मैं आपको आगे बकरियां भी दिखाऊंगा। बकरियां गाय सहीवाल नस्ल की क्रॉस फ्रीजन और नीली रावी भैंस भी। ये देखें, बच्चा दूध पीने की कोशिश कर रहा है, माँ उसको टांगे मार के भगा रही है। व्यूअर्स अभी हम आगे चलते हैं, आपको गाय और भैंसे भी। ये देखें, ये सहीवाल नस्ल की गाय, बहुत ही खूबसूरत। खूबसूरत ये गाय है। ये एक छोटा मिनी फार्म बना हुआ है जिस पर मैं आया हूँ आप लोगों के लिए ये अच्छी अच्छी वीडियो बनाने। ये अभी अपना खुराक खाने में मसरूफ़ हैं, घास और भूसा। और दूसरी साइड पे ये भैंस है नीली रावी की, बहुत खूबसूरत है। व्यू भी पीछे खूबसूरत है, खजूरें हैं, बागात हैं, घास वगैरह है सारा। ये देखें, ये भैंस मुझे मारने की कोशिश कर रही है कि मेरे नज़दीक ना आए। और भी इधर ये क्रॉस रीजन गए और इसका ये सामने बछड़ा है दूसरी साइड पे। व्यूअर्स अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को पेट्स डिस्कवरी को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। ये पीछे माहौल आपको नज़र आ रहा होगा, फुल देहाती माहौल है, खूबसूरत बागात हैं यहाँ पे, आमों के बागात हैं, वो पीछे आपको नज़र आ रहे होंगे।
इस साइड पे भी देख सकते हैं, ये भी सारे बागात हैं एक साइड पे।